अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं तो अजमल देखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब बाएँ से दो बच्चा लिया बकरियां लैके हाजिर हुए हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारियां फुल साइज और बिल्कुल मुनासिब कीमत दियाँ। जनाब पहले नंबर जी बकरी तुम चेक करा रही हैं, पहला सूआ सूई पाठ है जनाब, पहला सूआ सूई है जनाब। इस दो बच्चे देते हैं, दो में इसलिए मादियन बकरी जी बड़ी कमाल दी और बच्चे भी बड़े कमाल है जनाब। कद जिसामत कलर क्वालिटी जनाब चेक करो, असल खट्टा मक्खी जीना रंग जनाब जेड़ा मदरसा बकरा मंडी बल्कि पूरे पाकिस्तान है इन्हों जनाब ज़्यादा पसंद किया जाता है। बिल्कुल प्योर क्वालिटी की पाठ है माशाल्लाह, लंबाई कलर क्वालिटी कद चंगा। पहले नंबर जनाब यदि बरीकी चेक करो माशाल्लाह, कलर बड़ा प्यारा जनाब, बरीक बिल्कुल चिट्टे ताल दी माशाल्लाह, बरीक चिड़ंग दी खट्टी मक्खी चीनी पाठ है जनाब। पहला सुआ सुई है, बाकी लंबाई चंगी है, जिसामत ही बहुत प्यारी है सू और दूध भी बकरी दले चंगा। पहले बारे च माशाल्लाह इस तरह का हवाना जनाब चेक करो, बहुत ही प्यारे हवाने च माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे हवाने च माशाल्लाह, खूबसूरत हवाने लंबाई बाकी नक नकौड़े वाली जनाब, बंद मत्था है माशाल्लाह चेक करो। जालर चंगी, कान लंबे ते चौड़े और चौगी छिगी मुंह जनाब। पहला सुआ सुई खलोते दंदू लवी बिल्कुल जनाब, पहला सुआ पाठे माशाल्लाह। ये जनाब चेक करो माशाल्लाह, कद जिसामत कलर क्वालिटी हर चीज़ मेरा बिरा तसली ना चेक करो और शौक चेक करो, शौक वाला जानवर है जी माशाल्लाह। ये पहला नंबर बकरिया के बच्चे चेक करा देने जी माशाल्लाह। दोवें मादियाँ चिट्टे ताल दियाँ खट्टी मक्खी जी मादियाँ माशाल्लाह बहुत ही कमाल दियाँ इंशाल्लाह जनाब। ये 2-4 महीना तक ये भी बकरियां तैयार बन जा माशाल्लाह। डबल हड्डी के बच्चे माशाल्लाह मोटे ताजे दूध पिला के तसली ना चेक करा देने हैं। तो बाकी जनाब तुम दूसरा जानवर भी चेक करें माशाल्लाह। पहले नंबर से बड़ा चंगा सेट है, खूबसूरत पट्ठे हैं माशाल्लाह, पाठे बहुत प्यारी तले चंगिया पट्ठे हैं माशाल्लाह। ये जनाब पहले नंबर से आ गए, बाकी दूसरे नंबर वाले चेक करा के बिरावन रेट जनाब दस देना। दूए नंबर जनाब एक काली मक्खी चीनी है, ये तले दो बच्चे, एक बकरा एक पाठ है जनाब। बकरी का कद जिसामत एदा भी चंगा है, दुआ सुआ जनाब और खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। हमेशा जनाब अच्छी चीज़ा मुनासिब रेट होता है। अजमल गोट फार्म का विजिट करो, गबड़ा बकरियां पट्ठा कुर्बानी वाले बकरे हर तरह का जानवर माशाल्लाह मौजूद होंगे अच्छे रेट मुनासिब रेट। मंडी का विजिट करना चाहते हैं जनाब, तुम आओ जी मंडी आखो इंशाल्लाह जानवर तो हर मंडी मुनासिब खरीद के दे सकते हैं जी। बाकी कलर क्वालिटी बड़ी कमाल दी है बकरी का, दूध इस तले चंगा है जी माशाल्लाह, चंगा दूध दे। बाकी बच्चों की सेहत तुम पता चल जैसे कि बकरी दले माशाल्लाह कितना दूध दे जी माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे हवाने चे। बाकी नक नकौड़े वाली है जी, चेक करो मेरा भाई, कान भी लंबे और चौड़े, बेहतरीन चीज़ है माशाल्लाह। दुआ सुआ जनाब सुई खलोती है, दंदू चेक कर ला मेरा भाई, दांदी तुम तसली ना हर पॉइंट तसली ना चेक करना। बाकी शौक वाली बकरी है जनाब, लंबाई कलर कद वाली, तो कीमत भी जा ना। पहले तुम बच्चे मैं चेक करा देना जी। ये माशाल्लाह बकरी आ गई, ए बकरा काला मक्खी जीना, नक चेक करो, तोते नक बच्चा माशाल्लाह, ब्रीडर बनना बड़ा कमाल है जनाब। तोते नक बच्चा माशाल्लाह, ये बच्चा पहला बकरा है जी। ये माँ ते कलर की है और पाठे तले चंगी है, वो खट्टी मक्खी जीनी है जी। ए पाठे माशाल्लाह डबल हड्डी के बच्चे माशाल्लाह, मोटे ताजे एक्टिव, ए चेक करो। बाकी दूध पिला के चेक करना। कीमत जनाब इन्हों अलहदा पईयां। जी पहले नंबर तुम पाठ मैं चेक करा, ये कीमत होती 95,000 है, लेकिन तुम 90,000 मैं ओला दे सा। इस बकरी का 80,000 रेट करने, लेकिन ये तुम 75,000 दिला दे सा। राब्ता नंबर जनाब स्क्रीन पर नजर आ रही है, इस राब्ता करके खरीद सकते हैं। अल्लाह हाफिज़ जी।